तो आज हम करेंगे एक पीसी बिल्ड अंडर 70,000 रुपीज। इसके अंदर हम लगाएंगे एक i5 का 6th जनरेशन जो कि हमें पड़ेगा 9,000 रुपए का। मदरबोर्ड जो है वो हम यूज करेंगे H110 जो कि हमें पड़ेगा 9,000 रुपए का। 16 GB रैम यूज करेंगे DDR4 की जो कि हमें पड़ेगी 6,000 रुपए की। स्टोरेज में हम यूज करेंगे 120 GB की SSD और 500 GB की हार्ड ड्राइव। SSD जो है वो हमें पड़ेगी 3,000 रुपए की और जो हार्ड ड्राइव है वो हमें पड़ेगी 2,000 रुपए की। 500 वाट की पावर सप्लाई यूज करेंगे जो कि हमें पड़ेगी 5,000 रुपए की। एक सिंपल नॉर्मल गेमिंग केस यूज करेंगे टावर के अंदर जो कि हमें पड़ेगा 2,000 रुपए का। तो यहाँ तक हमारी कॉस्टिंग आती है 36,000 रुपीज और 34,000 रुपीज के अंदर हम बाय करेंगे Nvidia का GTX 1060 6GB वाला वेरिएंट। इस कंप्लीट पीसी की प्राइस हमें बढ़ जाती है 70,000 रुपीज। इसी तरह की बहुत सारी पीसी बिल्ड मेरे YouTube के ऊपर अवेलेबल हैं, आप जाकर देख सकते हैं।